हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल हैव फन विद रिचा। आज मैं दिखाने वाली हूँ एक अनबॉक्सिंग वीडियो। वो है गेम का अनबॉक्सिंग वीडियो। तो ये है वो गेम। ये गेम का नाम है फंडा स्टिक्स। ये मुझे एक चीज के अंदर मिला था। तो चलो अब इसे अनबॉक्स करते हैं। इसमें है कार्ड्स। इसमें कार्ड्स है अलग अलग कलर्स के। मुझे कार्ड्स मिले हैं। सबसे पहला है इंस्ट्रक्शन कार्ड। इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए रहेंगे। इसमें बताएंगे कि क्या क्या चीज़ें लगेंगी ये गेम खेलने को। और एक और कार्ड है, यहाँ पे बताएगा आपको कि इसे कैसे खेलने का है। ये दो इंस्ट्रक्शन कार्ड्स हो गए। और यहाँ पे है फोर फोम कार्ड्स। वन रेड, सेकंड ग्रीन, थर्ड ब्लू, फोर्थ येलो। 4 कार्ड्स मिलेंगे। और यहाँ पे फोम कार्ड्स के साथ यहाँ पे 4 आपको ब्लू कार्ड, रेड कार्ड्स एंड ग्रीन कार्ड एंड लास्ट येलो कार्ड। फोम के कलर्स की जैसे आपको ये 4 अलग अलग कलर के कार्ड्स मिलेंगे इसके अंदर। और 2 इंस्ट्रक्शन कार्ड्स मिलेंगे। इसमें आपको एक फोम में से एक स्टिक पुल करना रहता है ऐसे, और इसको तोड़ना रहता है। और अगर ये टूट गया तो आपको 1 पॉइंट मिल जाएगा। और अगर नहीं टूटा साथ में, जैसे कि ये सब बाकी कार्ड्स भी निकल गए, तो आपको रेड कलर का फोम का निकाला तो आपको रेड कलर का एक कार्ड चूज करना होगा। और इसमें जो लिखा है आपको करना पड़ेगा। इसके लिए आपको चाहिए एक पेन, नोट पैड टू परफॉर्म एक्टिविटी, अ वॉच और एक टाइमर, क्योंकि इसमें सेकंड्स भी दिए रहते हैं कितने सेकंड्स में हम लोग को टास्क पूरा करने का है। और इसमें आप 4 जन खेल सकते हैं। 4 अलग अलग फोम, 4 अलग अलग कार्ड्स है इसके साथ। और आपको इसमें एक इंट्रोडक्शन कार्ड मिलेगा, वो है ये। एक इंस्ट्रक्शन कार्ड मिलेगा ये। 32 एक्टिविटी कार्ड जो मैंने आपको दिखाए अलग अलग कलर्स के। और 32 फोम स्टिक्स मिलेंगे। मतलब ये फोम है, इसके अंदर स्टिक्स है। जैसे कि मैंने अभी आपको एक निकाल के दिखाया, ये देखिए, ये ऐसा फोम बना रहेगा और इसमें स्टिक्स आपको ऐसे निकालने होंगे, इसमें मिलेंगे। तो ऐसे करके आपको गेम कंटिन्यू करते जाना है। और जिसके पास लास्ट में ज्यादा पॉइंट्स, ज्यादा कार्ड जीते हुए मिलेंगे, वो इस गेम का विनर हो जाएगा। ये गेम बहुत ही अच्छा है। ये ब्रेन के लिए भी अच्छा है। इसमें एक्सरसाइजेस भी है, क्विजेस भी है। इसमें बहुत मजा आता है। आप भी ट्राई करना। तब तक मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। बाय गाइस। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करना मत भूलना। बाय।